वेलकम टू माय चैनल। तो आज जो मैं वीडियो लाई हूँ वो फिर फ्रिज ऑर्गेनाइजेशन पे है। नॉर्मली हम अपना फ्रिज हमेशा ऑर्गेनाइज करते रहते हैं, लेकिन वो बहुत जल्दी मेस हो जाता है क्योंकि हम इस ढंग से उसको ऑर्गेनाइज करते हैं कि हमें चीज़ें उथल पुथल हमारी चीज़ें हो जाती हैं। जैसे कि मैं आपको अपना पहले फ्रिज दिखा देती हूँ कि ये किस तरह है। ये देखिए, कोई भी चीज़ कहीं भी पड़ी है क्योंकि मेरे अलावा भी बाकी फैमिली मेम्बर फ्रिज खोलते हैं, तो इस वजह से सामान कहीं ना कहीं होता है। ये देखिए नीचे की तरफ, जो कि काफी मेसी हो चुके हैं। तो चलिए आज हम यही देखेंगे कि किस तरह से हम अपने फ्रिज को मैनेज करें कि वो ज़्यादा दिन तक मेसी मतलब जल्दी मेसी ना हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए मैंने पूरी फ्रिज खाली कर ली है इस तरह से। अब सबसे पहले मैं एक सूखा कपड़ा लूँगी और जितना भी सेक्शन है मैं उन सबको पोंछ दूँगी अच्छे से। ये देखिए, तो ये देखिए मैंने अच्छे से फ्रिज को साफ कर लिया है सूखे कपड़े से। और अब मैं इसे ऑर्गेनाइज करती हूँ। चलिए देखते हैं। इसमें मैंने सब्जियाँ रख ली है, बट मैं इसमें फ्रूट्स नहीं रखूँगी। फ्रूट्स मैं इस बास्केट में रखूँगी ताकि फ्रूट और वेजिटेबल दोनों अलग हो तो आसानी से मुझे मिल सके। तो इसे मैं लगा देती हूँ। अब इसमें मैं फ्रूट रख लेती हूँ। फ्रूट्स रख लिया है क्योंकि हमें हेवी बास्केट को हेवी नहीं बनाना है, अदरवाइज सेल्फ पे प्रेशर पड़ेगा। तो इस वजह से मैंने इसमें कुछ फ्रूट्स रखे हैं और इस वाले सेल्फ पे मैं यहाँ रख देती हूँ। उसके बाद कुछ फ्रूट्स मैंने इस बास्केट में रखा है और मैं इसे यहाँ पे रख देती हूँ। ये देखिए हो गया। कुछ चीज़ें जो छूट गई थी, जैसे कि ये देखिए मैंने ये होममेड चटनी है जो मैं बना के फ्रिज में ही रखती हूँ, तो मैं इसको यहाँ रख दूँगी। और कुछ ये मसाले हैं जिसको मैं फ्रीजर में स्टोर नहीं करती हूँ, मैं नॉर्मली इसे फ्रिज में ही रखती हूँ। तो ये यहाँ पे मैंने रख दिया। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी फ्रीजर अब कंप्लीट हो चुकी है और काफ़ी ऑर्गेनाइज लग रही है। ये देखिए, इसमें अभी बहुत सारा स्पेस बाकी है। मैं चाहूँ तो ढेर सारी चीज़ें रख सकती हूँ। फ़िलहाल मैंने इतना ही रखा है। फ्रीज में हमें हमेशा स्पेस बना के रखना चाहिए
ताकि कभी कुछ भी लेफ़्ट ओवर फूड या फिर कुछ भी अचानक से मैं रखना हो तो उसके लिए जगह खाली हो। इधर फ्रिज में भी मैंने बहुत सारा जगह बचा के रखा हुआ है, ये देखिए। यहाँ पे एक शेल्फ है, बट यहाँ पे मैं लेमन रखती हूँ। अभी मैंने लेमन नहीं रखा हुआ क्योंकि लेमन फिनिश हो चुका है, इस वजह से। तो ये मेरा फ्रिज का ऑर्गेनाइजेशन था, जो आप बताइएगा कमेंट करके आपको कैसा लगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई हुई होगी, और प्लीज़ मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करते हुए जाएं अगर आप नए हैं तो, और लाइक ज़रूर करें। थैंक यू सो मच।